हेलो मित्रों, तो वेलकम बैक टू माय अनदर व्लॉग। सो आज का व्लॉग बहुत ही ज़्यादा फनी होने वाला है। वो क्यों, अभी पैकिंग में अनबॉक्स करता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ क्या चीज़ है ये। सो ये है चिकिंग पाउडर। अभी हैं इसके अंदर हमारे पास 5, तो 5 नहीं, तो अभी हमें सिर्फ एक ही निकालना है। एक निकालता हूँ मैं एक बारी। सो ये छोटा सा है, तो देखते हैं इसको सूंघने के बाद ये अंदर से कैसा है। चलो ट्राई करते हैं, बहुत लंबी बातें हो चुकी हैं। फर्स्ट मुर्गा देखते हैं कौन मिलने वाला है। तो मिस्टर राज, क्या आप रेडी है? मैं कैमरामैन हूँ। कैमरामैन तो मैं बन जाऊंगा आपके लिए। ये देखो, एक बार ट्राई तो हो जाए यार, मज़ा तो आए। एक बार तो करवाओ पहले। सब करेंगे। सबसे पहले मैं करूं क्या? दोस्तों क्या कहते हो, सबसे पहले मैं करूं? ठीक है, सबसे पहले मैं करता हूं, थोड़ा इनका डर निकल जाएगा और मेरा भी निकल जाएगा। मुझे भी लग रहा है कहीं ना कहीं डर तो भाई। तो ये ब्राउन कलर का पाउडर है, ये लेते हैं अभी हम थोड़ा सा हाथ में और सूंघ लेंगे। उसके बाद देखते हैं क्या होता है। अरे यार, बस पहले थोड़ा सा लेके देखेंगे। अगर रिएक्शन सही रहा, जिंदा रहा, तो मैं और लूँगा, नहीं तो नहीं लूँगा। One hour later. आंसू तो निकल गए हैं, बट अच्छा सा लग रहा है। तीन आ चुकी हैं। Oh my God! बोला नहीं जा रहा। So guys, आंसू भी आ रहे हैं और आवाज़ भी ख़राब हो चुकी है और अच्छा लग रहा है, लेकिन थोड़ा सा खुल गया है। कितनी हो गई है? 16 चीखें आ चुकी हैं इन आंसुओं के साथ। तो गाइस, मैं डरता नहीं हूँ किसी भी चीज़ को करने से। फर्स्ट टाइम हर चीज़ ट्राई करनी चाहिए, चाहे सुनील शेट्टी। बड़ा अच्छा सा लग रहा है, ऐसा लग रहा है कि अंदर से सब कुछ खुल गया है। इसके बाद वर्कआउट भी करना है। सो अभी पहला बंदा तो मैं ही हो गया टारगेट, कोई बात नहीं। इसके बाद तानिया की बारी आएगी। थोड़ा थोड़ा पसीना आ रहा है, क्यों? क्योंकि फ़ैन वगैरह सब ऑफ किया हुआ है कि आवाज़ थोड़ी सी अच्छी आए। अब लग रहा है कि नॉर्मल है सब कुछ, लग रहा है, बट अभी हो सकता है कि थोड़ी देर में फिर से आ जाए। बस इतना ही हो सकता है, मेरे को लग रहा है। और मैंने बहुत ज़्यादा नहीं लिया, नॉर्मल मीडियम ही लिया, ना कम लिया है ना ज़्यादा लिया, मीडियम लिया है। और काफ़ी अच्छा लग रहा है, सच्ची बता रहा हूँ। इसको मैं दोबारा ट्राई करूँगा शाम को एक बारी, देखते हैं तानिया का रिएक्शन कैसा आता है। तो तानिया
क्या आप रेडी हो? तानिया की शक्ल पे दिख रहा है घबराहट दिख रही है बहुत ही ज़्यादा। आ जाओ तानिया, लेट्स गो। बहुत ज़्यादा नहीं दूंगा, कम नहीं दूंगा। अरे रुको, बस थोड़ा कर ले। हाँ ऐसे करो। अरे लो तो सही, पाउडर तो ले नहीं रही हो। कितनी उल्लू बना रही है ये हमारे को, उल्लू बना रही है, सामने उल्लू बना रही है भाई ये। हाँ इकट्ठा लो, बहुत ज़्यादा डरो मत, लो कुछ नहीं होगा, सेफ हो तुम। खींचो ना, दो नहीं खींच। अरे छोड़ना नाक के अंदर इसको, तो हाथ में रखा हुआ है। दूसरी नाक में तो लो, ये तो लो, इसमें सारा तो यहीं पे है। हाँ ये भी डालो, लो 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 लो, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, जल्दी जल्दी जल्दी। अरे ये तो लो लड़की। तो शुरुआत हो चुकी है, लगता है चिकन पाउडर का जो असर है वो शुरू होगा धीरे धीरे, बट इसमें बहुत ही कम लिया, नाक के बराबर लिया। जितना मैंने एक नाक लिया, इसमें दो नाक लिया। लो तो सही, तभी तो फील होगा। जल्दी ले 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 ले, कुछ नहीं होगा। तो ये देखो दोस्तों, इतना बच गया है, ठीक है। शुरुआत हो चुकी है। कैसा लग रहा है तानिया? थोड़ा जल रहा होगा स्टार्टिंग में, ठंडा ठंडा, क्योंकि विक्स से बना हुआ मेरे को लग रहा है। कुछ विक्स का कुछ जैसे फील होता है, जैसे हम रात को मम्मियाँ लगाती हैं विक्स लगा लो, तो वही वाली चीज़ है। बट ये नाक के अंदर जा रही है तो उससे छींकें आती हैं कि जब पूरा खुल जाए। सच्ची बता रहा हूँ, मेरे को बहुत ही अच्छा फील हो रहा है। अभी तानिया का भी देखेंगे रिएक्शन, अभी असर शुरू हो जाए। गाइस आंसू आ गए हैं मुझे। आंसू तो चलो आ ही गए हैं। One eternity later. दोस्तों एक तो फ्लॉप हो गया, तानिया को अभी तक छींकें नहीं आई हैं। इतनी देर हो चुकी है, ये समझ नहीं आ रहा है कि छींकें आई क्यों नहीं यार। एक या दो छींक आई है, वो हमें सुनाई भी नहीं दी, ऐसी छींक आई है जो अंदर ही अंदर खिचीक खिचीक ऐसी वाली छींक आई होगी। अब हम ट्राई करने वाले हैं माही के ऊपर। माही कह रही है मेरे को कम से कम सर 100 छींकें आएंगी। कितनी छींकें, कितनी हो सकती है तुम्हारे को? क्या लग रहा है कितनी छींकें आ सकती हैं? इसके साथ तो पता नहीं कितनी। गोली से बनाओ, फिर नाक में डालो। और खींचो। है वो सारा तो बाहर आ गया। दूसरे नाक में डालो, जल्दी से जल्दी से। कुछ नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ, अभी डालो। यहाँ पे रिएक्शन मिल सकता है, मुझे लग रहा है ये खराब हो गया होगा, इसको फेंक देते हैं। हम आ रहे हैं कैमरे में, दोनों आ रहे हैं ना। ये रिएक्शन मिक्स नहीं होना चाहिए भाई। कितनी हो गई हैं? आई थिंक 6 हो चुकी हैं, 5 या 6 छींकें हो चुकी हैं अभी तक। सो अभी और आने वाली है। आएंगी। ये निकल के ये निकलने वाली है। देख रहे हो आंसू भी निकल रहे हैं। ऐसा लग रहा है आंखों से भी निकलने वाला है। अच्छी। तो दोस्तों इतने टिश्यू पेपर हमने यूज कर लिया कि टिश्यू पेपर का डब्बा ही खाली हो चुका है। तो दूसरा भी डब्बा आ रहा है टिश्यू पेपर का। अच्छे, थोड़ी हवा चाहिए क्या? हाँ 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 हाँ, अब लगता है थोड़ी सी ज़्यादा छींकें आएंगी। हाँ हाँ अच्छे। लेकिन ठंडा लग रहा है। अच्छा लग रहा है ना, बुरा नहीं लग रहा। अब मतलब कि जब बोलने लग गई है ना, तो उसका मतलब ये है कि और 8 से 10 छींकें और आएंगी, फिर नॉर्मल हो जाएगी वो। सो अब है जो बंदा भाग रहा था, छुप रहा था, दुपक रहा था, हाथ में आ चुका है। शक्ल में थोड़ी सी स्माइल दिखाओ पहले यार, थोड़ी सी। हाँ अच्छी, पूरे नजर आ रहे हैं नहीं? चलिए सो तो गरम मसाला लग रहा है। बस। तो दोस्तों फाइनली राज को भी दे दिया है। ये बहुत स्मार्ट बन रहा था, इसने पहले फेंक दिया था, हमारा कैमरा ही ऑन नहीं हुआ था। कोई बात नहीं। अरे अरे ले यार उसको, कैसे ड्रामे यार, देख रहे हो? इतना डरता हुआ छींकों से कोई इंसान देखा है अपने जीवन में? वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया इसने डरने का छींक से। आने वाली है ठीक है। आने वाली है, इसको लेगा तो और आएंगी अच्छे से, अच्छा लगेगा। यू फील गुड ब्रो व्हेन यू फिनिश देम, यू फील गुड ब्रो। ओके, ऐसे ऐसे ही कर रहा है जब से। ये देखो कितना सारा है। हाँ लेके दिखा इसको। ये दिखाने से क्या होगा, इसको लेना पड़ेगा ना। ये देखो कितना सारा है, वो तो डब्बी में मेरे पास बहुत सारा है।
ले दिमाग के अंदर जाना चाहिए पूरा। बस ही तो नाक के बाहर ही लटक रहा है, ये जोर की ऐसे कर, नाक के अंदर ही देखो गिर दिया। ये हाय, अरे लिया है भाई। अरे यहाँ पे इकट्ठा कर दिया तूने, इसके बाद नीचे करके वो सारा गिरेगा ही। चलो, नकली की पहली चीख, नकली की दूसरी चीख, नकली है। हाँ, नकली की तीसरी चीख। कोई नहीं यार, सब बढ़िया है जीवन में यार, कोई दिक्कत नहीं यार। हा हा, सब बढ़िया है। क्या हो रहा है ये यार? रिएक्शन थोड़े से मेरे को क्रेजी चाहिए। ये क्रेजी डर डर के रिएक्शन कैसे आएंगे? मेरे को लग रहा है ये मेरे को दोबारा माही को सुंघाना पड़ेगा। माही के रिएक्शन अच्छे थे। ऐसे क्या खड़े हो, प्रपोज कर रहे हो? ये यहाँ से भी जाएगी चीख पूरे अंदर तक, यहाँ तक जाएगी। बाद ही निकलेगी। चलो भाई, इसका रिएक्शन हमें लग रहा है कि यही खत्म हो चुका है। बहुत ही ज्यादा बोरिंग रिएक्शन था, मजाक नहीं। कमेंट करके बताना बोरिंग था या नहीं। कमेंट करके जरूर बताना। दोस्तों, अब इसको हम यूज करने वाले हैं एक और अपने भाई बंधु पे। उसका नेम है रजत श्रीवास्तव। वो भी आएंगे बॉडी बिल्डर हमारे, उनको भी छिकवाएंगे हम, ठीक है। और थैंक यू माही कि आपने मेरा फ़ोन होल्ड करा हुआ है, थैंक यू सो मच। और सबसे अच्छा रिएक्शन मुझे लगा अपना खुद का रिएक्शन, मेरे को बहुत ही अच्छा लगा। और करने के बाद भी मज़ा आ रहा है, सबको मज़ा आ रहा है जिन्होंने किया है। आप लोग भी घर पे अगर किसी को कोल्ड हो जाता है तो इसको लेके आप थोड़ा सा छींक सकते हैं, आपको बेटर फील होगा बस। सो मित्रों, फाइनली आ गया मेरा भाई रजत, जो बड़े टाइम से मैं इसका वेट कर रहा था कि सबको करवा दिया मैंने, और एक अभी शॉर्ट भी डालूंगा। सो अभी रजत को कराते हैं। और रजत क्या करना है, फेस ऊपर करके जोर के खींचने हैं दोनों तरफ, ठीक है। बस भाई। हाँ हाँ, आधा उस नाक में आधा इस नाक में। सो गाइस लेट्स गो, देखते हैं रजत का कैसा रिएक्शन आता है। जोर की, हाँ उस नाक पे ले आओ। ले तो सही, इतना जरा जरा डाल। ले ले, इससे कुछ नहीं होगा। अच्छा ये नाक के लिए। सो भाई ने इतना बचा दिया है, थोड़ा सा ही ले आओ, थोड़े से रेस्ट में देखते हैं रिएक्शन कैसा आता है। तो ले तो सही थोड़ा बहुत यार, तभी तो आएगी। ठंडे हो गए। हाँ वो है ना, विक्स वाला होता है। जोर के लिए ऊपर मुंह करके ऐसे जोर की कर। ले ले बॉक्स इधर ले आओ। भाई क्या हो रहा है? रुको जरा, सबर करो। बोला धक्का बुक्की नहीं करने का, आराम से लेने का। हाँ अब आ रही है। चलो गाइस, तो चलो शुरू करते हैं। आई है, शुरुआत हो चुकी है। बॉक्स उठा ले, बॉक्स उठा ले। ओके, आ जाओ इधर, आ जाओ सर, इधर आ जाओ। चलो चलो चलो, खुलेगा अंदर का माल मसला, सब खुलेगा। सारा मसाला निकल रहा है। भाई सबके चीखें आने का तरीका पूरा अलग है। तो चीखों का सबका तरीका करने का बहुत ही अलग होता है। कोई ऐसे करता है, कोई कर देता है, कोई सबका अलग भी है चीख मारने का। दो भाई टिश्यू दो।
आएगी अभी, ऐसा हो नहीं सकता कि बस हो जाए। 10 तक गिनो बस। 1 2 कर दे बस, अभी भी आएगी 1 2 और। 1 कह रहा अब नहीं आएगी, देखते हैं। 1 2 3 4 सो रजत कैसा लग रहा है? नाक खुला है इससे? खुल गया, पूरा खुल गया। आंख भी खुल गई, नींद उड़ गई है। और अभी आएगी, अब आएगी। आएगी नहीं नहीं आएगी। अभी ना एक लड़की बच गई है, वो है हमारी प्यारी शीतल, वो बस बच गई। अभी वो गई हुई है बाहर दिल्ली से तो वो वापस आएगी, उसको भी करवाऊंगा। उसकी मैं अलग से शॉर्ट बनाऊंगा, ब्लॉग तो लंबा हो जाएगा, सिर्फ 1 मिनट का शॉर्ट बनाएंगे उसके साथ। सो गाइस कैसा लगा ये व्लॉग, रिएक्शन आपको कैसे लगे प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताना। और इतना ही बड़ा व्लॉग बनाते हैं, बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं तो हो जाएगा। और जिन लोगों ने अभी तक ट्राई नहीं किया, आप भी ट्राई करके देखना, अच्छा ही है बुरा नहीं है। मिलती हैं ऐसी किसी बढ़िया से व्लॉग में। इस व्लॉग में अगर आपको कुछ भी अच्छा लगा तो गाइस लाइक कर देना बिल्कुल मत जाना। जो फर्स्ट लोग ये व्लॉग मेरा फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो गाइस प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो। और मिलते हैं ऐसी किसी बढ़िया सी वीडियो में, व्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, एंजॉय।